लोग रिश्तों में हदें पार करते हैं। मेरा एक ऐसा रिश्ता था जिसके लिए मैंने सरहदें पार कर दी। मुझ पे आती तो मैं छोड़ देता हूं, मेरे भाई पे आती तो मैं फोड़ देता हूं। जब भी हम मुश्किल में होते थे हम चिल्ला के उसे बुलाते थे, रानी! अगर मेरे भाई को कुछ हुआ ना